नमस्कार दोस्तों, मैं मोनिका जैन अपने चैनल एक्यूप्रेशर वर्ल्ड में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर रात को सोते समय बहुत ज्यादा खांसी आती है। कई बार क्या होता है, लेटते ही खांसी बहुत ज्यादा आती है और उठने के बाद वो बंद हो जाती है। रात को सोते समय अक्सर ये समस्या होती है। तो इसी समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको सिंगल सा एक ऐसा पॉइंट बताऊंगी जिस पर आप मेथी दाना या मैग्नेट, अगर आपके पास में मैग्नेट है तो मैग्नेट लगा सकते हैं, और अगर इस टाइम आपको मैग्नेट नहीं अवेलेबल है तो आप इस पर मेथी दाना भी लगा सकते हैं। और दोस्तों, इस समस्या से आप छुटकारा पा सकेंगे। उससे पहले दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने मेरे चैनल को इतना प्यार दिया और मेरा चैनल सब्सक्राइब किया। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें, जिससे कि मेरे जो भी आने वाले वीडियोस हैं वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सकें और आप उनका ज्यादा से ज्यादा लाभ ले सकें। चलिए दोस्तों, आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको वो पॉइंट बताऊंगी जिस पर हल्का सा प्रेशर आपको डालना है और एक सिंगल पॉइंट लगाना है। उससे आप खांसी की, जो रात को सोते समय खांसी जो हो रही है, उस समस्या से छुटकारा पा लेंगे। देखिए दोस्तों, कोई भी पॉइंटेड सी चीज ले लेंगे। मेरे पास तो जिम्मी है, मैं जिम्मी से डालकर बताऊंगी, बट आपके पास में जिम्मी अगर नहीं भी है तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। कोई भी पॉइंटेड चीज लेके आप प्रेशर डाल सकते हैं, और अगर वो भी नहीं है तो हाथ का हुक बनाएंगे इस तरीके से और ऐसे ऐसे करके प्रेशर डालेंगे। देखिए, मैं पॉइंट आपको लगाकर मार्कर से बता देती हूँ, जिससे कि आप आसानी से समझ सकेंगे और उसे लगा सकेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आएगा ये, इसे LU2 बोलेंगे। इससे पहले एक वीडियो में मैंने आपको बताया है वो LU1, ये बिल्कुल जस्ट पास ही होते हैं, थोड़ा सा ही डिफरेंस होता है। आप उस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। ये LU2 भी उसके जस्ट पास ही होगा। ठीक है दोस्तों, कंफ्यूज होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और घबराने की भी जरूरत नहीं है। बिल्कुल दोनों पास होंगे, LU1 और LU2 थोड़ा सा बिल्कुल पास में होंगे, डिस्टेंस बहुत कम होगा इनमें। आप ध्यान से देख लीजिएगा। और इस पर आपको एक सिंगल पॉइंट लगाना है। वही जैसा कि मैंने आपको बताया, बेल मैग्नेट अगर है आपके पास तो वो भी लगा सकते हैं, नहीं तो मेथी दाना भी लगा सकते हैं। देखिए, बेल मैग्नेट एक तरफ से व्हाइट और एक तरफ से येलो होता है, और एक सर्जिकल टेप लेंगे। देखिए, व्हाइट की तरफ से आपकी स्किन पे लगेगा और येलो की तरफ से बाहर दिखेगा। मैं आपको लगाकर बता देती हूँ, इस तरीके से आपको लगाना है। देखिए, इस तरीके से आप लगाएंगे। उस पॉइंट पर येलो कलर का बाहर दिखना चाहिए, हमें टेप में से बाहर दिखाई देगा, वो येलो कलर होगा और हमारी स्किन पर व्हाइट कलर का टच होगा। आप इस पॉइंट को दोनों हाथों में लगाएंगे। मैग्नेट नहीं है तो मेथी भी लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।